गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम चौहान सर फ्रॉम इंडो भारत इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल। अगेन नाउ चैप्टर नंबर 1 फॉर क्लास 12, रिलेशंस एंड फंक्शंस। बिफोर इट वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द रिलेशंस एंड डेफिनेशंस ऑफ फंक्शंस एंड मीनिंग ऑफ फंक्शन एंड प्रॉपर्टीज फॉर फंक्शन एंड टाइप्स ऑफ फंक्शन। नाउ टुडे वी डिस्कस अबाउट द कंपोजिशन ऑफ अ फंक्शन। Composition, that means two functions are combined together, that is called the composition. It's the very simple. We define the composition of function. For example, suppose we let one function f from set A to B and second function g from set B to C, where B is the common. One set B is the common, that is called the composition. A to B and B to C are two functions, then composition of F and G both defined by G or F. This is not a O, it is a simply symbol, but we read as a G or, that is called composition of F and G. So we write as a F or G is the simple F function from A to C, means A to B and B to C, then we define from A to C is a one another function. You can also write the other name of this function, but here according to your book, according to your syllabus, we write that this function as a dual from set A to C. This function given by g of x, where x is the belongs to A, and according to definition is equal to write g, and this x write in the form of fx, where fx is the y, and also this write the fz, where z is the means belongs to C, for every x belongs to set A. And also according to this one, x, fx and gfx from A to B and from A to C, and last finally from A to C, this gof, this is called the function. It is the definition of composition of two functions f and g. ज़्यादा deep में नहीं जाना है यहाँ पर आपको, simply अगर आपको समझना है तो सिंपली राइट द सिंपल डेफिनेशन, और ये आपको डेफिनेशन आपकी बुक के अंदर फर्स्ट पेज पर, जब बुक आप लेते हो मैथमेटिक्स की, तो उसमें आप देखेंगे ये डेफिनेशन, फ्रॉम ए टू बी, बी टू सी एंड फ्रॉम ए टू सी इज कॉल्ड द कंपोजिशन ऑफ टू फंक्शन एफ एंड जी। यहाँ सिंपली मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाने जा रहा हूँ कि व्हाट इज द कंपोजिशन, तो सिंपली इसी फॉर्म में पूछा जाएगा। सपोज वी लेट वन फंक्शन एफ from set A to set B, and now set A equal to 2, 3, 4, 5, these four elements are given, and set B equal to 3, 4, 5, 9. Now again another function G from set B to C, B is the same 3, 4, 5, 9, to the another set C, where C equal to 7, 11 and 15, and already given what is defined, the function f 5 equal to 5, that means element 5 is related to 5, f 2 equal to 3, f 3 equal to 4, f 4 equal to 5, f 5 equal to 5, g 3 equal to 7, g 4 equal to 7, g 5 equal to 11, g 9 equal to 11. Then find the composition of f and g, means find the g o f. Already given 2 related to 3, 3 is related to 4, 4 is related to 5. It is the given for function f, and for function f 5 equal to related to 5, and function g 3 related to 7, 4 related to 7 and 5 related to 11 and 9 related to 11. आपको calculate क्या करना है, just find the g of f. तो start करते हैं g of f. Write here x, so x equal to, that means
g fx. But here we write, we take the a to c, so you take the every element for set A. So we take the first element 2. And according to definition, write here g and f2. This is the definition. G of x equal to g and fx. This fx. And x is equal to here 2. And this is the function. So every element is the related to the sum element. Because it is the already given, it is the function. So according to the definition of function, every element of set A must be related to some element of set C. And one element is related to unique element of C. So let's start. Now is equal to G F2. What is F2? Already given according to definition, F2 equal to 3. So write here 3. And now 3, where 3 is must be in set P. So what is G3? Now G is also function, it is the given. So that means every element of set B must be related to some element of set C according to definition of function. So start with G3. 3 kisse related? G3 equal to 7. So that means answer is 7. And this 7 must be belongs to C. अब आपको ये देखना है कि क्या 7 जो है वो C से set C में है या नहीं. So set C equal to 7, 11 and 15. So equal to 7 is given. Similarly, G O F. Take the next element 3 is equal to G F3. This time write the F3. What is F3? F3 equal to 4. So G4. What is G4? G4 is equal to 7. And 7 is the belongs to C. 7 is again belongs to C. Again, G O F. Next element 4. Now equal to G F4. And what is F4? F4 equal to 5. And 5 G5 equal to G5 equal to 11, and 11 also belongs to C. Now G O F, next element and last element 5. G F5. What is G F5? F5 equal to 5. And G5, that means equal to 11. Again, 11 is belongs to C. So, according to this diagram, suppose it is the A. What is A? A is the 2, 3, 4, and 5. And what is the C? C is 7, 11, and 15. And G O F is the function from A to C. So write the first is the 2. 2 equal to 7 means 2 is the related to 7. 3 related to again 7. 4 is related to this 4. And this 4 is related to 11. And 5 is related to again 11. So you can see G of is also function. Because every element is related to set A in set C, and one element is related to only single element of C. So it is called composition of function F and G. It is the first example for the composition of this function. इसी form में आपको exam में लिखना है. It's a very simple
ये ध्यान रखना आपको डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, ये आपको गिवन होगा और ये आपको फाइंड आउट करना है. दिस इज द सॉल्यूशन, आपका सॉल्यूशन यहाँ से स्टार्ट होता है. ओके, नाउ नेक्स्ट इज डेफिनेशन इज ऑलरेडी गिवन राइट. नाउ नेक्स्ट कंपोज आफ्टर दैट वी टेक द वन मोर एग्जांपल फॉर द कंपोजिशन ऑफ द फंक्शन. One more example. Suppose example number two. Find GOF and FOG. Is the both are different. It is the composition of F and G. This is the composition of G and F. Next, also given that if F is given from real number to real number, R to R, and also G. What is G? G is also given R to R. Same, and are given by what is Fx, where X is the any real number. Here, given that only X, we take the X is the only real number. There are many real numbers are given, and fx is given cos x, and gx, where x is the again one more real number, and this x is equal to 3x square. Now the definition of function fx, fx is equal to cos x and gx is equal to 3x square. Both functions are given according to definition. Now find out FOG and GOF, और आपको प्रूव करना है यहां पर क्या ये दोनों इक्वल है. देन सो दैट GOF इज नॉट इक्वल टू FOG, ये भी आपको प्रूव करना है. तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि हम इसको किस तरह से लिखते हैं. इट्स वेरी सिंपल. फर्स्ट वी फाइंड द GOF. X equal to, according to definition, G Fx. Now write the Fx. What is Fx? Fx is equal to cos X. Is already given. Now this cos X, you let this simply one element, and Gx is already given 3x square. यहां पर मैं आपका एक कंफ्यूजन दूर कर देता हूं. इजी फॉर्म में आप चाहें तो इसको इस फॉर्म में ले सकते हैं. जी सपोज वी कॉस एक्स इक्वल टू, सपोज वी लेट द एनी मोर एलिमेंट, सपोज यू टेक द जेड, वेयर जेड इज इक्वल टू कॉस एक्स. मैंने सिंपली क्या किया, कॉस एक्स को मैंने एक अदर अल्फाबेट लेट कर लिया जेड. अब डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जी एक्स क्या है, 3x स्क्वायर, तो मैं क्या लिखूंगा, 3z स्क्वायर. यहाँ पे जेड एक्स है, जी एक्स गिवन है ऑलरेडी, 3x स्क्वायर मैंने लिख दिया 3z स्क्वायर. अब आपको जेड की वैल्यू पुट करनी है, 3z, जेड इक्वल टू कॉस एक्स, कॉस एक्स होल स्क्वायर. कॉस एक्स होल स्क्वायर मीन्स कॉस स्क्वायर एक्स. स्क्वायर हमेशा यहाँ पे ट्रिगोनोमेट्रिकल फंक्शन जो रहे वहाँ एक्स के ऊपर नहीं लगेगा, वो कॉस के हिसाब पे जाएगा. ये आपके पास में वैल्यू बना. G of x is equal to 3 cos square x. This is the first equation. Is clear? Now next, आप चाहे तो डायरेक्ट भी लिख सकते थे. Now next is FOG. Now this time, first write the F out in outside and GX and equal to F. What is GX? GX is this time is given 3x square. इक्वल टू, अब यहां पे 3x स्क्वायर. अब यहां पर भी आप चाहे तो दूसरा एक एलिमेंट लेट कर सकते हो. मैं यहां पे जेड ही लेके चल रहा हूं, वेयर जेड इक्वल टू 3x स्क्वायर. ये साइड में आपको लिखना होगा, जेड इक्वल टू 3x स्क्वायर. व्हाट इज एफ जेड? अब आपके साथ में एफ जेड मींस इक्वल टू कॉस एक्स, तो आपको यहां लिखना है कॉस जेड.
Now put the value of z. Cos z, z is 3x square. 3x square. This is the number of second equation. You can see from first and second equation. First equation is 3 cos square x and second equation is cos 3x square. आप कह सकते हो कि ये दोनों आपस में इक्वल नहीं है. तो यहाँ पे हमने ये भी प्रूव कर दिया कि दैट मीन फ्रॉम इक्वेशन 1 and 2 दीज आर नॉट इक्वल. सो ऑटोमेटिकली इट इज प्रूव. सो यू टेक फ्रॉम ए एंड बी जी ओ एफ इज नॉट इक्वल टू एफ ओ जी. दीज आर नॉट इक्वल. अगर दोनों फंक्शन सेम अगर डिफाइन किया जाता है वही वैल्यू हो तब तो वो इक्वल हो सकते हैं, अदरवाइज वो किसी भी कंडीशन में इक्वल नहीं होंगे. इस एग्जांपल को एक बार वापस से देख लीजिएगा. फॉर रियल नंबर्स के लिए अलग अलग फंक्शन है दोनों एफ और जी, और एक्स की वैल्यू यहाँ पे कॉस एक्स के साथ में और यहाँ 3x स्क्वायर के साथ में. मैं यहाँ पर सब फर्स्ट मैंने फाइंड आउट किया जी ओ एफ और सेकेंड मैंने फाइंड आउट किया एफ ओ जी. सॉल्यूशंस एग्जाम्पल्स आपकी बुक के अकॉर्डिंग ही है, मैंने बुक से ही लिए. और एनसीईआरटी के साथ चलिएगा. एनसीईआरटी का हर क्वेश्चन हर एक्सरसाइज में जो गिवन है वो क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है. सारे क्वेश्चन यहाँ सॉल्व करना पॉसिबल नहीं है. आपको कोई डाउट है तो आप स्कूल में लेके आइएगा. और नेक्स्ट जब भी आप स्कूल में लेके आते हो कोई अगर आपको डाउट हो तो आप उस कंडीशन में आप मेरे को पहले मैसेज करो या मुझसे आप कॉन्टेक्ट कीजिए तो मैं आपके लिए स्कूल में आ सकता. उसके बाद में अपन स्कूल में डिस्कस कर सकते हैं जो भी आपके कन्फ्यूजन होंगे. बाकी मैंने डिफाइन कर दिया है, आप इजीली देख सकते हो. एग्जांपल के थ्रू आप फाइंड आउट भी कर सकते हैं, आप खुद इजीली कर सकते हैं. इसमें कोई वो ज़्यादा उसमें आपको दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल है. ओके, नाउ नेक्स्ट इज कंपोजिशन ऑफ फंक्शन. ये आपने आज अपन ने डिफाइन किया फॉर रिलेशंस एंड फंक्शन. फंक्शन के बाद में अपन कंपोजिशन के साथ में हम चल रहे हैं. एंड नेक्स्ट इज एक एग्जांपल मैं और लेके चलता हूं. यहां पर एक चीज ध्यान रखना आपको, सो दैट आपको प्रूव करना है यहां पे सेकंड थर्ड एग्जांपल. So that if f from set A to B and g from set B to C are 1-1 and 1-2 is the type of the function. अगर आपको ये गिवन है ऑलरेडी कि फंक्शन एफ एंड जी बोथ आर 1-1, ये ऑलरेडी पहले से 1-1 है, तो आपको प्रूव करना है देन जी ओ एफ इज आल्सो 1-1. क्या ये भी 1-1 होंगे? इससे पहले अपन ने 1-1 के लिए मैंने आपको एक सिंपली रियल नंबर्स के लिए मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी फंक्शन अगर आपने fx1 और fx2 वेयर x1 एंड x2 आर एनी रियल नंबर, अगर ये दोनों इक्वल हैं देन x1 एंड x2 इज आल्सो इक्वल. अगर ये भी इक्वल प्रूव कर देते हैं तो दैट मीन इट इज 1-1. और अगर यहां पर यही फंक्शंस नॉट इक्वल हैं तो उसके लिए ये दोनों भी नॉट इक्वल होने चाहिए, तब भी आप कह सकते हैं कि ये 1-1. तो दोनों ये सिंपल, अगर यहाँ इक्वल है या नॉट इक्वल है तो वो फंक्शन नॉट 1-1 नहीं होगा. तो यहाँ पर भी मैं कुछ ऐसे ही प्रूव करने जा रहा हूँ. बहुत ही इजी फॉर्म में आपको प्रूव करना है. वी टेक सपोज लेट x1 x2, ये दो एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहे हैं यहाँ पर बिलोंग्स टू एनी रियल नंबर. सो वी टेक जी ओ एफ x1, ये मैं लेके चल रहा हूं. अब मुझे प्रूव करना है x1 एंड x2 आर इक्वल.
So according to definition, GOF, इसकी definition के according अपन लिखेंगे यहाँ fx1. क्या लिखेंगे हमें पता है fx1 and fx2 both function f is already given r11. तो that means fx1 equal to fx2, तो हम लिख सकते हैं x1 and x2 are also equal, तो that means this is x1 equal to it is x2. Again function g is also 11, so we take x1 equal to x2. क्या लेके चले थे g of x1 equal to g of x2, और उसके अकॉर्डिंग मैंने क्या प्रूव कर दिया x1 and x2 are also equal. Therefore g o f is also 11. ये आपने प्रूव कर दिया, और इसमें कोई ज्यादा कुछ भी आपको लिखना नहीं है, सिंपली आपको यही लिखना है. इट इज क्लियर? तो ये हमने बात करी कंपोजिशन ऑफ फंक्शन. नेक्स्ट हम जो टॉपिक आपका रह जाता है इनवर्सिबल ऑफ फंक्शन. Inversible of functions, that means f is equal to g inverse. अगर कोई भी function inversible हो, उस condition में एक चीज ध्यान रखिएगा. Suppose एक function किसी दूसरे function के साथ में define किया जाता है, तो वो function उसका inverse कब होगा? Then दोनों function आपस में one one भी हो और onto भी हो. यहां पर मैं ये कहना चाहूंगा कि दोनों पहले 1-1 और on 2 होंगे तभी वो इनवर्सिबल होंगे, अदरवाइज वो इनवर्सिबल नहीं होंगे. आप उस फंक्शन का इनवर्स तभी फाइंड आउट कर सकते हैं जब वो दोनों फंक्शन आपस में 1-1 और on 2 हो. तो सबसे पहले ये चीज ध्यान रखिएगा, इनवर्स के लिए पहले आपको इनवर्स 1-1 और on 2 आपको गिवन होना चाहिए. तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसकी डेफिनेशन लिखना चाहूंगा. सपोज अ फंक्शन f from x to y and is defined by inversible if there exist a function g such that from y to x, क्योंकि यहां इनवर्स की बात कर रहे हैं, तो अगर x to y है तो g जो है वो y to x होगा. यह आपको ध्यान रखना है. such that, यहां पे एक चीज कहना चाहूंगा, जी ओ एफ अगर अपन एक्स लिखते हैं तो एक आइडेंटिटी एलिमेंट आएगा जो अपन लिखेंगे आई एक्स. ये इसके इक्वल होगा जहां पे आई डिफाइन किया जाता है इनवर्स. एंड एफ ओ जी इज इक्वल टू आई वाई. अगर ये आप प्रूव कर देते हैं तो दैट मीन्स जी ओ एफ इज इनवर्स ऑफ एफ. तो वो जी जो फंक्शन होगा वो एफ का इनवर्स होगा. एंड इज गिवन बाय, और इसको आप लिख सकते हैं एंड गिवन बाय एफ इनवर्स. दैट मीन्स जी इज जस्ट इक्वल टू एफ इनवर्स. जी फंक्शन जो है वो किसका इनवर्स है यहाँ पे, एफ का.
तो मैं यहाँ पर g की जगह f इनवर्स माइनस वन, माइनस वन यहाँ पे जो पावर है वो उसका इनवर्स है, तो g को मैं f इनवर्स भी या f रेस्ट ऑफ द पावर माइनस वन भी लिख सकता हूँ। तो वापस एक बार डिफाइन करते हैं, अब फंक्शन f इज गिवन x2 बाई एंड डिफाइंड बाई इनवर्सिबल इफ देयर एग्जिस्ट, वो तभी इनवर्स होगा देन अ फंक्शन g y टू x, वापस एक फंक्शन ले रहा हूं y टू x जो गिवन होगा सच दैट, st मींस सच दैट इज शॉर्ट फॉर्म g ऑफ x इक्वल टू ix एंड f ऑफ g x इक्वल टू i y, सो g ऑफ इज इनवर्सिबल ऑफ f एंड इज राइट इन फॉर्म ऑफ f इनवर्स एंड आल्सो g इक्वल टू f इनवर्स। तो यहां पर मैं एक एग्जांपल लेके चल रहा हूं इनवर्स के लिए, इनवर्स ऑफ अ फंक्शन। जब एग्जांपल अपन लेते हैं तो एग्जांपल के साथ में जैसे डेफिनेशन कई बार हमें समझ में नहीं आती, लेकिन एग्जांपल के साथ में अगर अपन चलते हैं तो वो डेफिनेशन भी हमारे दिमाग में क्लियर हो जाती है। तो चलिए एक एग्जांपल लेके चलते हैं फॉर इनवर्स ऑफ ए फंक्शन। नाउ फर्स्ट एग्जांपल वी टेक द लेट फंक्शन एफ, लेट ए फंक्शन f from natural number 2 a function y be a function is given by जो कि आपको given है fx is equal to 4x plus 3, fx is equal to 4x plus 3 and where already given capital Y is equal to is equal to y belongs to n and where y is equal to 4x plus 3. Now then so that f is inversible. Simply example, a function a given by from n to y and a function this f is given fx equal to 4x plus 3 where fx equal to y and y is equal to y is the belongs to natural number where y equal to 4x plus 3 means fx equal to 4x plus 3 same thing then so that f is inversible. आपको इसको प्रूव करना है इनवर्स, तो कैसे प्रूव करते हैं इसमें ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट फंक्शन इज गिवन ऑलरेडी 4x plus 3, तो यहां पे सबसे पहले मैं फाइंड आउट करूंगा जी ओ एफ, जी ओ एक्स इज इक्वल टू फर्स्ट वी राइट जी एफ एक्स अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन, अगेन व्हाट इज एफ एक्स, एफ एक्स इज इक्वल टू 4x plus 3 and also you can write this is the z. अब इससे पहले आपको मैं एक चीज क्लियर कर दूं, अब ये फंक्शन आपको कहां से मिलेगा, कहां से फाइंड आउट करोगे? तो इनवर्स फंक्शन फाइंड आउट करने के लिए यहां पे मुझे x की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी, मींस y इज ऑलरेडी गिवन 4x plus 3, सो व्हाट इज x, जस्ट x की वैल्यू आप कैलकुलेट कर लीजिए यहां पे, तो 3 को इधर शिफ्ट करेंगे y माइनस 3 एंड डिवाइड बाय 4, दिस इज द वैल्यू ऑफ x एंड दैट इज वैल्यू ऑफ x मींस फंक्शन g y इज इक्वल टू y माइनस 3 अपॉन 4। इसको वैसे पहले फाइंड आउट करना था हमें, एक बार मैं इसको वापस से फर्स्ट वी फाइंड आउट y इज इक्वल टू 4x plus 3 एंड राइट हियर x इज इक्वल टू y माइनस 3 अपॉन 4 एंड व्हाट इज x, x इज द gy इज इक्वल टू y माइनस 3 अपॉन 4, इसको इक्वेशन नंबर आप 1 दे दीजिए। अब आपके पास में fx भी है और gy भी है, अब f और g दोनों को इनवर्स फाइंड आउट करना है, यानी कि अगर मैं g फाइंड आउट करता हूं तो x आना चाहिए और अगर मैं
एफ ओ जी फाइंड करता हूँ तो मेरे पास वैल्यू जो है वो सिंगल वाई आना चाहिए, दैट मीन्स आई एक्स और आई वाई, तब हम कह सकते हैं कि वो इन्वर्सिबल है, अदरवाइज इट इज नॉट ए इन्वर्सिबल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जी ओ एफ, यहां से मैंने स्टार्ट किया, इज इक्वल टू जी एफ एक्स। व्हाट इज एफ एक्स? राइट द वैल्यू ऑफ एफ एक्स, 4x plus 3 अकॉर्डिंग टू इन गिवन क्वेश्चन, एंड लेट दिस इज द जेड। ये मैंने सिंपल जेड लेके चल रहा हूं, आप हर क्वेश्चन में इस तरह से ले सकते हैं। नाउ व्हाट इज जी जेड? ऑलरेडी गिवन वाई माइनस 3/4, तो राइट हियर वाई इज जेड, जेड माइनस 3/4। नाउ फाइनली पुट द वैल्यू ऑफ जेड, व्हाट इज जेड? जेड इक्वल टू 4x plus 3, सो 4x plus 3 minus 3 divided by 4, देन इज इक्वल टू 3 and 3 कट, देन 4x upon 4, 4x upon 4 is equal to 4 and 4 again cancel, so equal to x. X means it is ix. तो हमने ऑलरेडी प्रूव कर दिया, this is equal to x. Again, now find out FOG, x. इस बार x की जगह जहां यहां x लिया है, यहां अपन लेंगे y, is equal to f and gy. Now right here, what is gy? Gy we already calculate, y minus 3/4. So right here, y minus 3/4. Y minus 3/4, so is equal to f. Suppose let, यहाँ पर भी मैंने z let कर लिया. What is fz? What is fz? Fz is equal to 4x plus 3. तो मैं लिखूँगा 4x, 4z plus 3. क्योंकि यहाँ मैंने x की जगह z लेके जा रहा हूँ. Now put the value of z, 4 bracket, what is z? Z equal to y minus 3/4 and this plus 3. Okay, now this 4 and 4 cut, y minus 3 plus 3. This 3 and 3 also cut. Now what is the answer? Answer is the y. Y means this time you can write I by. So kya prove kiya maine? GOF equal to IX, FOG equal to IY, means this number is equal to X, X के साथ चल रहे हैं, वापस X के equally prove करना है, यहाँ Y, sorry, यहाँ Y के साथ चल रहे हैं, equal to Y आना चाहिए, तो ये चीज clear होनी चाहिए, GOF X is equal to X आना चाहिए, FOG Y equal to Y आना चाहिए, अगर ये दोनों आ जाते हैं तो दैट मीन्स दिस फंक्शन इज द इन्वर्सिबल। देयरफॉर लास्ट में आप लिख सकते हैं फंक्शन एफ इज इन्वर्सिबल। अब आप लिख सकते हैं जी इज इक्वल टू एफ इनवर्स। तो ये हो गया इनवर्स ऑफ द फंक्शन। क्या देखा अपन ने, क्या पढ़ा अपन ने आज? एक तो कंपोजिशन ऑफ टू फंक्शन क्लियर होना चाहिए, एग्जाम्पल्स गिवन है आप सोल्व कीजिएगा। मैंने 3 एग्जाम्पल्स यहाँ पे कर किए कंपोजिशन ऑफ फंक्शंस के लिए और इनवर्स ऑफ फंक्शन के लिए, मैं आज यहीं पे कंप्लीट कर रहा हूँ। इसमें कोई डाउट होंगे या कुछ क्वेश्चंस अगर और होते हैं तो मैं कुछ और क्वेश्चन में डिस्कस करूँगा नेक्स्ट क्लास के अंदर इनवर्स ऑफ द फंक्शन, ताकि और ये क्लियर हो जाए। इन्वर्सिव फंक्शन एंड कंपोजिशन ऑफ फंक्शन, ये दो टॉपिक कंप्लीट हो गए नेक्स्ट एक्सरसाइज के लिए। तो फाइनली ये जो टॉपिक है ये आपका आज कंप्लीट होता है। ओके, आज मैं क्लास को यहीं ऑफ करता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, गुड डे, नाउ थैंक यू।